जय श्री राम दोस्तों। तो भाई आज हम आपके लिए लेकर आए दूसरा ब्लॉग। भैया आप देख सकते होंगे। भैया आज हम आपको 200 साल पुराना कुआं दिखाने वाले, जो कि अंग्रेज के ज़माने से है। भाई पहले तो भाई ये कुआं 200 साल भाई पुराना है। हमारे बाप दादा भी नहीं जानते भाई कब बना है, गया था। भाई इस कुआं में कोई पानी ख़त्म नहीं होता है। और भाई ये कुआं हमारे खेत से महज भाई कुछ दूरी पर है। ये भाई गलियारा रोड, भाई उसके बगल में हमारे धान लगे हुए हैं। भाई धान की फसल देख के भाई मन बिल्कुल प्रसन्न हो जाता है। आई होप आप लोग को वहाँ पे भी धान की फसल अच्छी होगी। और भाई धान की फसल हमारी इस तरह की, वैसे में अभी कहीं कहीं पानी भरा हुआ है, जो कि हमने 2 दिन पहले लगाया था। भाई हवा बहुत बढ़िया चल रही है। तो भाई तब तक नज़ारा देखिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। अगर भी चैनल बनाए हैं तो सपोर्ट करें।